छींक अल्लाह की तरफ से एक नेमत है, जमाई शैतान को दावत है। छींक और जमाई के बारे में नबूवी हिदायत यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की छींक से मोहब्बत और जमाई को नापसंदीदगी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि छींक अल्लाह की जानिब से है और जमाई शैतान की जानिब से है। जब किसी को जमाई ले तो इसे चाहिए कि जमाई लिए वक्त अपना हाथ बायां हाथ अपने मुंह पर रखे, और जमाई लेने वाले आह आह करता है अगर, तो फिर शैतान जमाई लेने वाले के पेट में घुसकर हंसने लग जाता है। और बेशक अल्लाह छींक को पसंद करता है और जमाई लेने को नापसंद करता है। माशाल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस से हमें अपनी ज़िंदगी के छोटे छोटे कामों को भी दुरुस्त करके एक मुहज़्ज़िब इंसान बन सकते हैं।